क्या आप जानते हैं पेलिकन एक ऐसा पक्षी है जो मगरमच्छ की तरह सब कुछ निगल जाता है। ये अपने से बड़े जानवरों को खाने की कोशिश करता है, यहाँ तक कि इसके आगे कोई इंसान भी आ जाए तो उसको भी खाने की कोशिश करता है। पेलिकन अपनी बड़ी सी चोंच के नीचे पाई जाने वाली थैली के लिए जाना जाता है। ये थैली इतनी बड़ी होती है जिसमें बतख और कबूतर जैसे जानवर भी समा जाते हैं। इससे ये पक्षी बड़ी मछलियों को भी पकड़ लेता है, लेकिन कभी कभी ये इतने बड़े जीव को पकड़ लेता है जिससे ये थैली फट भी जाती है। और अगर ऐसा होता है तो इसका बच पाना नामुमकिन है, क्योंकि इस थैली के बिना ये खाना पीना नहीं कर सकता और कुछ टाइम बाद मर जाता है। वहीं ये देखे दोस्तों, इस बात को पुलिस बचाकर बहुत टाइम बाद पिंजरे से आजाद करती है, लेकिन ये उड़ना भूल जाता है क्योंकि ये पिंजरे में बंद होने की वजह से बहुत समय से नहीं उड़ा था। लेकिन थोड़े टाइम बाद काफी कोशिश करने के बाद ये उड़ पाता है।